नाजरीन कराम आज मैं आपके लिए ख्वाब की आया कि अगर ख्वाब में पानी देखता है अल्लाह पाक फरमाता है हमने हर एक चीज को पानी से जिंदा किया हजरत इतने सेरिन ने फरमाया कि अगर कोई ख्वाब में देखे कि वो पानी पर चलता है जैसे दरिया या नहर के पानी पर तो यह उसके पाक ए और कुत ईमानी की तरीक है और अगर वो साफ और खुशगवार पानी पीता है तो ये दलील है कि उसकी उम्र दराज होगी और उसे खुशी और ऐश हासिल होगा और अगर वो देखे कि गंदा पानी पीता है तो ये इसके खिलाफ होगा यानी उसकी उम्र भी कम होगी और उसे खुशी और ऐश में भी नुकसान होगा और अगर देखे कि दरिया से साफ और अच्छा पानी पीता है तो ये उसके तमाम जहान का बादशाह बनने की दलील और बाज़ कहते हैं कि ये दरिया के पानी के पीने के मुताबिक उसे मार और नेमत हासिल होगी अगर पानी साफ है तो और अगर पानी मेला है गंदा पानी है गंदा पानी दरिया से पिया है तो उसे रंज सख्ती और खौफ दहशत हासिल होगा हजरत इब्राहिम करमानी ने फरमाया कि अगर देखे पानी गर्म पीता है तो बीमारी और रंज की दलील और अगर देखे कि उस पर पानी गर्म गिराया गया है और उसको खबर भी नहीं है तो दलील है कि बीमार होगा या उसको सख्त गम पहुंचेगा और अगर देखे कि पानी में गिरा है तो दलील है कि जो गम में गिरफ्तार होगा और अगर ख्वाब में देखे कि जिस घर में पानी गिराया गया है उसके अंदर दाखिल हुआ है तो दलील है कि गमगी फिर होगा और अगर देखें कि प्याले में पानी रखा था और साफ था और उसे कुत्ते की तरह चाट कर पीता है तो उसके ऐश और इशरत की दलील है लेकिन वो एक ऐसा काम करेगा कि जिससे बला और फितने में पड़ेगा और अपना माल को थोड़ा थोड़ा करके लोगों को बख्शेगा और खैरात में खर्च करेगा

बेल आइकन को दबा दें और वीडियो को आगे शेयर करें बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो से आप मुस्तफ़ी हों